तो जी आज मैं आपको मुर्गा सेल करने के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले याद रखें कि मुर्गे हमेशा रात को ही गाड़ी में लोड किए जाते हैं। दिन के वक्त मुर्गा घबरा के भागने लगता है, उनकी हेल्थ खराब होती है और स्ट्रेस की वजह से कुछ मुर्गे मर भी सकते हैं। ये आपके नुकसान की वजह बन सकता है। अगर आप कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करते हैं तो कंपनी वाले खुद मुर्गा ले जाते हैं और मार्केट में सेल करते हैं। लेकिन अगर आप अपने खुद के मुर्गे पालते हैं तो आपको सबसे पहले एक ट्रस्टेड बायर या मंडी का सिलेक्शन करना होगा। ध्यान रहे मंडी का रेट रोज ऊपर नीचे होता है। नुकसान से बचने के लिए आपको मार्केट की डिमांड और रेट का डेली अपडेट लेना चाहिए। अगर पॉसिबल हो तो मंडी के अलावा डायरेक्ट वायर से भी कॉन्ट्रैक्ट बनाएं।